जब ट्रक का दरवाजा खुला तो जो हुआ उसे देखकर वहां हर शख्स भावुक हो गया। जैसे ही ट्रक का दरवाजा खोला गया, सैकड़ों परिंदे खुले आसमान की ओर उड़ पड़े। लंबे समय से कैद में रह रहे इन पक्षियों को आखिरकार आजादी मिल गई। देखिए कैसे हर परिंदा अपने पंख फैलाकर उम्मीद के साथ उड़ान भर रहा है। बल्कि आजादी की सबसे खूबसूरत तस्वीर है। इस भावुक पल को देखकर वहां मौजूद लोग अपनी अपनी भावनाएं रोक नहीं पा रहे हैं। इस सेकंड में पूरा आसमान परिंदों से भर गया और यह नजारा हर किसी के दिल को छू गया। सच में आजादी की खुशी क्या होती है, इन उड़ते हुए परिंदों के चेहरे पे साफ दिखाई दे रही है। आपको भी यह दृश्य भावुक कर गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।